अस्सलाम वालेकुम। बेबीज़ के लिए कोल्ड एंड कफ़ के लिए एक और बहुत ज़बरदस्त सी होम रेमेडी है। आपके बेबी को अगर एक चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ा तो दूसरी आप होम रेमेडी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसकी कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। इस इंसान के लिए किस चीज़ में शफा है ये कोई इंसान नहीं जान सकता, इसलिए आप होम रेमेडीज़ यूज़ कर सकते हैं जिनकी कोई साइड इफ़ेक्ट्स ना हो। तो इसमें आपने 2 चम्मच अजवाइन लेनी है और साथ ही 5-6 जवे आपने लहसुन के लेने हैं और उन्हें अच्छे से जो है ना सेक लेना है तवे पे। उसके बाद एक सूती कपड़े में बांध के एक पुटली बना लेनी है। बेबी छोटा है तो सोते हुए उसके नोज़ के पास रख दें, तकिए के पास रख दें। और अगर आपका बेबी थोड़ा बड़ा है तो इस तरह आप अपने बेबी की नोज़ के पास और मुंह के पास लेके जाएं, बच्चा काफ़ी कंफर्ट फील करेगा इससे।